बंगोपसागर में वेल मार्कड लो प्रेशर रे परिणत होला लघुचाप। घनीभूत और स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत होइछि। ट्विन सिटी समेत राज्य में विभिन्न स्थान में लगाण वर्षा जारी रही। 4 घंटे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर संभावना रही। भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी अनुपाई चलित सेप्टेम्बर मासरे ओडिशा रे साधारण वर्षा हेबो बोली पूर्वानुमान करा जायछि। साधारणतः मौसुमी समय 13 रु 14टी लघुचाप और अवपात सृष्टि होता है, किंतु एथर 16टी लघुचाप और अवपात होबार आकलन रही। लघुचाप हेले ओडिशा रे दक्षिण पश्चिम अंचल में अधिक वर्षा हेबो। वर्तमान सृष्टि होइतबा एक लघुचाप आसंता काली सुधा उपकूल अतिक्रम करियो बोली पूर्वानुमान करा जायछि। या फल राज्य में किछि जिले में 20 सेमी अधिक प्रबल वर्षा हेबार मध्य पाणीपाग विभाग संभावना करिछि। प्रबल वर्षा घड़घड़ी बिजुली सहित झटका पवन 30 रु 40 किलोमीटर बेगर बहिबा नहीं कि सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि घड़घड़ी सहित 30 रु 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा नहीं कि बाकी सब जिला को मध्य येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। बंगोपसागर में सृष्टि होइतबा लघुचाप प्रभाव में राज्य में आगक 5 दिन प्रबल वर्षा हेबो। राज्य में प्राय समस्त जिले में अधिक वर्षा हेबो एवं घड़घड़ी सहित बिजुली मारी प्रबल पवन बहिब। 30 रु 40 किलोमीटर बेगर झटका पवन मारिब। तेणु सतर्क रहा पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाएगी। वीडियोटी भल लगे वीडियोटी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु।